चीफ, अब एक बच्चा हाइकिंग से नहीं लौटा। एक बार हमारे जंगल के नक्शे को समझते हैं। हाँ शौर्य, बताओ। ये गांव है, ये शहर है, ये राजमहल है, ये जंगल के बाहर का इलाका है। खाई के बाद दूसरा जंगल आता है। नहीं लौटा। ये वही है जिसने मेरे बच्चों को ले जाने की कोशिश की। जंगल के बाहर जाने के रास्ते बंद करो। अरे अरे, हमारे धंधे का क्या होगा फिर? बग्गा, शांत हो जाओ। दिमाग से काम लो। प्लीज ध्यान रखेगा कि अर्जेंट काम के अलावा किसी को बाहर नहीं जाने दिया जाएगा। खाई में जांच करवाते हैं। सब ठीक हो जाएगा। वो जगह बताओ जहां ये सब हुआ।